फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल बेस्ट हेल्थ इंडिया। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप लोगों को सर्दी खांसी दूर करने का सबसे सस्ती और अच्छी दवा, ब्रांडेड दवा के बारे में बताऊंगा और कम ही समय में आपको सर्दी खांसी दूर हो जाएंगे। दोस्तों, सबसे पहले लेना है आपको ये लेवोसिट्रिजिन, जो है लेवोटेक नाम से, और उसके बाद लेना है आपको ये टेट्रासाइक्लिन कैप्सूल जो 500 mg का है। दोस्तों, दोनों मिला के सुबह शाम खाना खाने के बाद खाना है आपको और खांसी आपका गायब हो जाएगा। और सस्ती दवा है, बहुत अच्छी दवा है। अगर आपको इसके साथ में ये जो देख रहे हैं ग्रिलकंटस सिरप, जी हाँ दोस्तों, ये ग्रिलकंटस सिरप जो देख रहे हैं, इसका भी अगर आप सेवन करें तो और अच्छा बेनिफिट मिलेंगे। दोस्तों, ये जो है लेवोसिट्रिजिन और टेट्रासाइक्लिन जो है, दोनों मिलकर खाने से बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है और खांसी दूर करने में काफ़ी मदद करते हैं। फ्रेंड्स, अभी तक मेरा चैनल बेस्ट हेल्थ इंडिया सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और आपको थोड़ी बहुत सावधानी भी करने होंगे खान पान में, जैसे कि केला दही वगैरह नहीं खाने होंगे और चावल से भी दूर होना होगा। आप सूखी सामान खाएं, जैसे रोटी हुआ, ये सब चीज़ खाएं, परहेज करें, आपका बीमारी 100% दूर होगा। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।